गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण मानक स्वागत करछि मोजित। तो फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना निजुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण एक खबर भिडियो रही महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही। तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन वीडियो किंबा न्यूज़ पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक वीडियो पर नजर पकईवा। नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो वीडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखे घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लेटेस्ट अपडेट हेल्पफुल वीडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ वीडियो आणव आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथम। नंबर 1 आसिला प्रथम अष्टम श्रेणी छात्र छात्री बहुत बड़ खुशी खबर खोल घरे स्कूल एने कन्फरेन्सी ऑफ ओडिशा पब्लिक स्कूल पक्षर सांबादिक सम्मिलन तेज राज्य सरकार स्कूल खोलने निष्पत्ति को स्वागत कर क्लास न खोलने को विरोध कर धार्मिक अनुष्ठान खोलिलाणी एवं शिक्षा मंदिर खोलने को आवश्यकता रही। तेज सूचना मुताबक पर्यायक्रमे खोल घरे स्कूल एवं फेल हेबे नहीं प्रथम अष्टम श्रेणी पर्यंत छात्र छात्री एवं आहरी सूचना मिलूँ कि स्कूल आसवाई आवश्यक थिबा समस्त महामारी नियम मानिबा को प्रस्तुत अच्छा स्कूल कर्तृपक्ष एवं 2टी क्लास नुहे बरं नवम दशम एकादश एवं द्वादश श्रेणी खोलने दाबी कर अधिक पिला थिले 2टी सेक्शन क्लास करने प्रस्तुत अच्छा स्कूल कर्तृपक्ष। नंबर 2 आगामी दिन में पुरी हेब ओडिशार मुख्य विमान बंदर निकटे मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पाखक चिठी लिखि पुरी रे एक विमान बंदर निर्माण पर प्रस्ताव देते तेज राज्य सरकार यह प्रस्ताव आगामी दिन में ओडिशार अंतर्जातीय विमान सेवा और स्वरूप व्यापक परिवर्तन आनिबा बोली आशा करायुछि एवं ता सहित भविष्य में पुरी ही ओडिशार मुख्य विमान बंदर हेब कारण वर्तमान भुवनेश्वर विमान बंदर संप्रसारण आउ होई परिबो नाही। तेबे मोदी निकट को पत्र लिखा पूर्व मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक प्रधानमंत्री सह एने आलोचना करते एणु यह प्रस्ताव को विलंबित मंजूरी मिलिबा बोली ओडिशा सरकार आशा रखिछन्ति। नंबर 3 आसिला एबे रेल यात्री बहुत बड़ खबर महामारी संकट समय बंद रही ट्रेन गुड़िक पुणी थे चलाचल करुछि तेबे रेलवे पक्ष वर्तमान परीक्षामूलक भाव किसी ट्रेन चलाचल करुछि जदि यात्री माने एही ट्रेन रे यातायात करछन्ति तेबे पूर्व अपेक्षा अधिक टंका खर्च देबाकू पड़िबो कारण भारत रेलवे कड़ा बुद्धि करने निष्पत्ति नहीं केवल रिजर्वेशन करुवा यात्री माने एही ट्रेन यातायात करें एवं जे मैंने रिजर्वेशन नथिबे यात्री माने ट्रेन यातायात करें नहीं। तेबे सूचना मुताबक जनवरी 6 तारिख ट्रेन चलाचल करने निष्पत्ति एवं मोलानी गोरखपुर मध्य ट्रेन यातायात करने को निष्पत्ति नि। नंबर 4 एसबीआई चेतावनी भूरे भी करंतु नहीं एभली काम नचेत खाली हो अकाउंट ग्राहकों को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बड़ चेतावनी तेज सोशल मीडिया कम व्यवहार करंतु एवं कौन भ्रमात्मक मेसेज द्वारा प्रभावित होते नहीं एवं बढ़ुवा साइबर क्राइम कारण आपण अकाउंट पूरा टंका गैप हो जापे एवं ग्राहक मान अलर्ट करने को भारत रिजर्व बैंक पक्षर चेताई बैंक पक्षर कहुचे साइबर ठक मैंने सोशल मीडिया भ्रमात्मक मेसेज पठाउछन्ति जहाँकि वर्तमान बैंक पक्षर ग्राहक मान एभली कौन मेसेज पठा जाऊ नाही एवं एसबीआई पक्षर कहुआ ट्वीट रे ग्राहक मान सावधान कराइजे ग्राहक मान अनुरोध से सोशल मीडिया रे सतर्क रुहंतु। नंबर 5 आसिला एलआईसी धारी बहुत बड़ खबर थरे पैसा जमा कर सारा जीवन पांतु पेंशन भारत जीवन बीमा निगम एलआईसी नुआ जीवन शांति योजना आरंभ करिछि तेबे यही पॉलिसी खास कथा हेउछि एथिरे पेंशन मिलिबो एवं यही पॉलिसी निवेश करी व्यक्ति सारा जीवन मासिक पेंशन पाई परिबे एवं यह फल सिंगल प्रीमियम प्लान एवं जीवन शांति पॉलिसी ग्राहक 2टी विकल्प चयन करि परिबे तेबे प्रथमटी इमिडिएटली इन्युटी एवं द्वितीयटी डेफर्ड इन्युटी तेबे इमिडिएटली इन्युटी रे विकल्प पॉलिसी नेबार तुरंत पर पेंशन सुविधा मिल पारिबो सेपरि डेफर्ड इन्युटी रे विकल्प पॉलिसी नेबार 20 वर्ष पर पेंशन सुविधा दिया एवं आपण निज इच्छा अनुसार पेंशन समय निर्धारण करि परिबे। नंबर 6 मास पर खोलिब नृसिंहनाथ मंदिर चलित मास 6 तारिख नृसिंहनाथ मंदिर खोलिब एवं गंधमार्दन पाददेश थिबा नृसिंहनाथ मंदिर दीर्घ 9 मास हेला बंद रहिबा परे खोलिबा पई निष्पत्ति नै एवं प्रथम 7 दिन बरगड़ जिलार लोक मानक दर्शन पर अनुमति मिलिब एथिपे महामारी नियम मानि सामयिक दूरता रखी दर्शन व्यवस्था करा
एवं ता सहित दर्शन पर परिचय पत्र बाध्यतामूलक एवं 13 तारिख मासर शेष पर्यंत राज्य में अन्य जिलार श्रद्धालु 72 घंटार महामारी नेगेटिव रिपोर्ट देखै दर्शन करेंगे एवं ठाकुर हरिहर पतंग भोग हेब एवं बिक्री पर अन्न भोग हेब एवं बिक्री पर अन्न भोग हेब नाही बोली कहुଯାଇଛି। नंबर 7 2 दिन पर्यंत पड़िब घन कुड़ी 10 जिला को सतर्क सूचना। आसंता 5 दिन पर्यंत राज्य पाक मुख्यतः शुखिला रहिबो। तेबे आगामी 2 दिन पर्यंत राज्यर किछि जिले रातिर तापमात्रा ह्रास घटिबा सह घन कुड़ी पड़िबार संभावना रहिछि बोली एने आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्षरु केतेक जिला को सतर्क सूचना जारी करा जायछि। तेबे आसंता 24 घंटा मध्य कटक जगतसिंहपुर भद्रक खोर्धा बौद्ध केन्द्रापड़ा जाजपुर पुरी नयागढ़ कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी जिले में कुहुड़ी पड़िबार संभावना रही। तेबे यह समय मध्य कटक जगतसिंहपुर भद्रक खोर्धा जिला उपरे घन कुहुड़ी पड़िबार संभावना रही कारण यही समस्त जिलागुड़िक येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। नंबर 8 12 वर्ष अधिक वयस्क पिलांकु कोवैक्सीन और 18 वर्ष अधिक वयस्कों कोवैक्सीन को मिलिला अनुमति। महामारी टीका को नहीं बहु परीक्षा निरीक्षा पर शेष में भारत बायोटेक्र आंटी महामारी भाइरस टीका कोवैक्सीन को 12 वर्ष अधिक वयसर पिलामानक उपरि प्रयोग पर ड्रग्स कंट्रोल जनरल ऑफ इंडिया डीजीसी अनुमति देछि। तेबे सेहिपरि पुणे भित्तिक सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया आईसीएमआर द्वारा निर्मित ऑक्सफोर्ड आस्ट्राजेनिका महामारी भाइरस टीका कोवैक्सीन को 18 वर्ष अधिक वयसर व्यक्ति प्रयोग पर अनुमति मिली। तेबे जरूरीकालीन परिस्थिति में सीमित व्यवहार पर उभय भारत बायोटेक्र कोवैक्सीन एवं सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया कोवैक्सीन टीका को अनुमति दी। तेबे रविवार दिन ऑक्सफोर्ड आस्ट्राजेनिका एवं भारत बायोटेक आंटी महामारी भाइरस टीका पर भारत आनुष्ठानिक अनुमोदन घोषणा कर सूचना रही। नंबर 9 स्कूल छात्री को प्रतिदिन सरकार देवे 100 टंका। राज्य सरकार स्कूल झीक ड्रप आउट कम करने बड़ धरणर पदक्षेप ने तेबे सरकार एवं स्कूल आसुवा झीक प्रतिदिन 100 टंका देवार योजना प्रस्तुत कर घोषणा राज्य शिक्षा मंत्री हिमंत विश्व शर्मा कहते एवं मंत्री कहते प्रतिदिन स्कूल आसुवा छात्री को सरकार 100 टंका देवे एवं सरकार ग्रेजुएसन एवं पोस्ट ग्रेजुएसन करुवा प्रति छात्री बैंक अकाउंट 1500 रु 2000 टंका चलित मास शेष पर्यंत ट्रांसफर करेंगे एवं यही टंकार छात्र छात्री मैंने बही किणी पारे। तेबे सरकार यह योजना विधानसभा निर्वाचन पूर्व छात्री को आकर्षित करने स्कीम भाव में देखा। नंबर 10 जनवरी 30 सुधा ओडिशा को आसीपे महामारी टीका। चलित मास शेष सुधा ओडिशा को आसीपे महामारी टीका एपरी आशा देते स्वास्थ्य मंत्री नव दास एवं से कहते जनवरी मास 30 सुधा टीका आसो बोली विश्वास एवं प्रथम महामारी योद्धा मान टीका दिपर वयस्क मान देवाई आलोचना होती। तेबे ने केन्द्र सरकार पक्ष गाइडलाइन आसिले व्यवस्था कर स्वास्थ्य मंत्री नव दास कहते। तेबे सूचना योग्य जे रविवार दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस डीजीसी निर्देशक कोवैक्सीन सहित कोवैक्सीन टीका को भारत में जरूरीकालीन व्यवहार पर अनुमति देते एवं आहरी से कहते जे उभय वैक्सीन संपूर्ण सुरक्षित एवं यार जरूरी व्यवहार कर से कहते। नंबर 11 राज्य पुणी 2 जनक महामारी रे मृत्यु। राज्य दुख खबर राज्य पुणी 24 घंटा मध्य पुणे 2 जनक महामारी मृत्यु घटी जहाँफल राज्य मोट मृत्यु संख्या 1885 को वृद्धि पाई। एने राज्य सूचना लोक संपर्क विभाग पक्ष सूचना प्रदान कराई 24 घंटा मध्य मृत्युवरण कर महामारी आक्रांत मध्य बालेश्वर और सुंदरगढ़ जिलार जड़े लेखाएं रही। नंबर 12 आसला एबे समस्त कर्मचारी बहुत बड़ खबर 8 घंटार अधिक काम कले एबे कर्मचारी ओभरटाइम प्राप्य मिल। तेबे नुआ श्रम आईन को नहीं सृष्टि होता आशंका को दूर करने चेष्टा कर सरकार। तेबे 2019 में सरकार नुआ वेतन कोड पास करते जो कार्य करने समय को नहीं कहला कि यह 8 घंटा कि 12 घंटा हो पार। तेबे यह नहीं भ्रम सृष्टि होता। तेबे दि इकोनॉमिक्स टाइम रे छपाई खबर अनुसार जड़े सरकारी अधिकारी कहते डेली वर्क आवर्स को 8 घंटा रखापी विचार कराई किंतु यह ओभरटाइम आरंभ हो एवं ओभरटाइम रे सैलरी प्रतिदिन सैलरी अति कम 2 गुणा हो। नंबर 13 आज चिलिका आरंभ हो पक्षी गणना। शीत दिन आसिले मन पड़े मोराल मालिनी नीलांबू चिलिका कथा कारण शीत दिन चिलिकार देश विदेशर लक्ष लक्ष रंग बेरंगर पक्षी समागम हुए जहाँकि देखा बहु परिमाण पर्यटक मैंने चिलिका को जाइछांती एवं शीत दिन आसीथिबा पक्षी मानक संख्या जानिबापई प्रतिवर्ष जनवरी प्रथम सप्ताह राज्य सरकार तरफ चिलिका पक्षी गणना करा जाए।
ତେବେ ଏହି ଆଧାରରେ ଆଜି ସକାଳ 5ଟାରୁ ମଧ୍ୟାହ୍ନ 12ଟା ଯାଏ ପକ୍ଷୀ ଗଣନା ଚାଲିବ। ନମ୍ବର 14 ବିବାଦ ମଧ୍ୟରେ ଚୀନ କମ୍ପାନୀକୁ ମିଳିଲା ଦିଲ୍ଲୀ ମିଟର ରେଳ ଲାଇନ୍ ନିର୍ମାଣ ଠିକା। ଚାଇନା କମ୍ପାନୀ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରସ୍ତୁତ ବିଭିନ୍ନ ମୋବାଇଲ ଆପ୍ ଉପରେ ପ୍ରତିବନ୍ଧକ। ଏସବୁ କେବଳ ଲୋକ ଦେଖାଣିଆ। ଏକଥା ଆମେ ଏଥିପାଇଁ କହୁଛୁ କି ଯେତେବେଳେ ଚାଇନା ସେନା ଆମ ଦେଶର 20 ଯବାନଙ୍କୁ ନିର୍ମତ ଭାବେ ହତ୍ୟା କଲେ ସେତେବେଳେ ଭାରତ ସରକାର ଚୀନର ବିଭିନ୍ନ ସାମଗ୍ରୀ ଓ ମୋବାଇଲ ଆପ୍କୁ ବ୍ୟାନ୍ କରି ପ୍ରମାଣ କରିଥିଲେ କି ଆମେ ବି ଚୀନ ଉପରେ ପ୍ରତିଶୋଧ ନେଇପାରୁ। ହେଲେ ଏବେ ଜାତୀୟ ଗଣମାଧ୍ୟମର ଖବର ମୁତାବକ ଏବେ ଚୀନ କମ୍ପାନୀ ଭାରତ ସରକାର ଭୂତଳ ରେଳ ଲାଇନ୍ ନିର୍ମାଣ କରିବା ପାଇଁ ଠିକା ଦେଇଛନ୍ତି। ନମ୍ବର 15 ଆସିଲା ଏବେ ମହାମାରୀ ଟିକାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ମହାମାରୀ ଟିକାକୁ ନେଇ ଦେଶବାସୀଙ୍କ ଭିତରେ ଉତ୍ସୁକତା ରହିଥିବା ବେଳେ ସେରମ୍ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆଇସିଏମ୍ଆର ସିଇଓ ଅଦର ପୁନୱାଲା କହିଛନ୍ତି ଯେ ମହାମାରୀ ଟିକା କୋଭାକ୍ସିନ୍କୁ ଭାରତ ସରକାର ଡୋଜ୍ ପିଛା 200 ଟଙ୍କା କ୍ରୟ କରିବେ ଏବଂ ବେସରକାରୀ କ୍ରେତାମାନଙ୍କ ପାଇଁ କୋଭାକ୍ସିନ୍ ଡୋଜ୍ ପିଛା 1000 ଟଙ୍କାରେ ବିକ୍ରି କରାଯିବ ବୋଲି ସେ କହିଛନ୍ତି। ତେବେ ପୁନୱାଲା ଆହୁରି ମଧ୍ୟ କହିଛନ୍ତି ଯେ ମହାମାରୀ ଟିକାର ପ୍ରଥମ 100 ମିଲିୟନ ଡୋଜ୍ ଭାରତ ସରକାରଙ୍କୁ ବିଶେଷ ମୂଲ୍ୟରେ ଡୋଜ୍ ପିଛା 200 ଟଙ୍କାରେ ବିକ୍ରି ହୋଇଛି ଏବଂ ଯାହା ମୂଲ୍ୟ ଏହା ଅଧିକ ହେବ। ଏବଂ ରବିବାର ଦିନ ଅକ୍ସଫୋର୍ଡ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ଆଷ୍ଟ୍ରାଜେନିକା ଟିକାକୁ ଭାରତ ନିୟାମକ ଦ୍ୱାରା ଜରୁରୀକାଳୀନ ବ୍ୟବହାର ପାଇଁ ଅନୁମତି ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇଛି। ନମ୍ବର 16 ଆସିଲା ଏବେ ପରୀ ହତ୍ୟାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ପରୀ ମୃତ୍ୟୁ ମାମଲାରେ ଗିରଫ ଅଭିଯୁକ୍ତ ସରୋଜ ସେଠୀଙ୍କ ନାର୍କୋ ଟେଷ୍ଟ କରିବାକୁ ଆବେଦନ କରିଛି ଏସ୍ଆର୍ଟି। ତେବେ ନୟାଗଡ଼ ପୋସ୍କୋ କୋର୍ଟରେ ଏହି ଆବେଦନ ହୋଇଛି ଏବଂ ପରୀ ମୃତ୍ୟୁ ମାମଲାରେ ସରୋଜ ସେଠୀଙ୍କୁ ଗିରଫ କରି ସାରିଛି ଏସ୍ଆର୍ଟି। ତେବେ ଘରକୁ ନେଇ ପରୀକୁ ତଣ୍ଟିଚିପି ହତ୍ୟା କରିଛି ବୋଲି ଏସ୍ଆର୍ଟି ମୁଖ୍ୟ ଅରୁଣ ବୋଥା ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀରେ ପ୍ରକାଶ କରି ସାରିଛନ୍ତି ଏବଂ ପୂର୍ବରୁ ଅଭିଯୁକ୍ତ ସରୋଜଙ୍କର ପଲିଗ୍ରାଫ ଟେଷ୍ଟ କରାଯାଇଥିବା ବେଳେ ଏଥିରେ ଅଧିକ ତଥ୍ୟ ପ୍ରମାଣ ଯୋଗାଡ଼ ପାଇଁ ଏସ୍ଆର୍ଟି ନାର୍କୋ ଟେଷ୍ଟ କରିବାକୁ ଆବେଦନ କରିଛି ଏବଂ ନୟାଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ଯଦୁପୁରରେ ପରୀ ହତ୍ୟା ମାମଲାର ରାଜ୍ୟରେ ହଲଚଲ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି। ନମ୍ବର 17 ମହଙ୍ଗା ଘଟଣାକୁ ନେଇ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ଓହ୍ଲାଇବ ବିଜେପି। କଟକ ଜିଲ୍ଲା ସାଲେପୁର ବିଜେପି ନେତା ତଥା ମହଙ୍ଗା ବ୍ଲକର ପୂର୍ବତନ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ କୁଲମଣି ବରାଳ ଏବଂ ତାଙ୍କ ସହଯୋଗୀ ଦିବ୍ୟ ସିଂ ବରାଳ ହତ୍ୟାକାଣ୍ଡ ଘଟଣାକୁ ନେଇ ଦଳ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ଓହ୍ଲାଇବ ବୋଲି ବିଜେପିର ସାଧାରଣ ସମ୍ପାଦକ ପୃଥ୍ୱୀରାଜ ହରିଚନ୍ଦନ କହିଛନ୍ତି। ତେବେ ଗତକାଲି ଏକ ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀରେ ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଆସନ୍ତାକାଲି ବିଜେପି ଯୁବ ମୋର୍ଚ୍ଚାର କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାମାନେ ରାଜ୍ୟର ସମସ୍ତ ଥାନା ଘେରାଉ କରିବେ ଏବଂ ଘଟଣାରେ ଜଡ଼ିତ ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଇସ୍ତଫା ଓ ଗିରଫ ଦାବି କରିବେ। ଠିକ୍ ସେହିପରି ଜାନୁଆରୀ 6 ତାରିଖରେ ବିଜେପିର କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତାମାନେ ରାଜ୍ୟର ସମସ୍ତ ଏସ୍ପି ଅଫିସ୍ ଘେରାଉ କରିବେ ଏବଂ 8 ତାରିଖରେ ସରକାରଙ୍କ ବିରୋଧରେ ବିଜେପିର 25,000 କାର୍ଯ୍ୟକର୍ତ୍ତା ଡିଜି ଅଫିସ୍ ଘେରାଉ କରିବେ ବୋଲି ବିଜେପି ସାଧାରଣ ସମ୍ପାଦକ ପୃଥ୍ୱୀରାଜ ହରିଚନ୍ଦନ ସୂଚନା ଦେଇ କହିଛନ୍ତି। ନମ୍ବର 18 କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଟିକା ଦେବା କ୍ଷଣି ଓଡ଼ିଶାରେ ଟିକାକରଣ କହିଲା ଡିଏମ୍ଇଟି। ଦେଶରେ 2ଟି ଟିକାର ଜରୁରୀକାଳୀନ ବ୍ୟବହାର ପାଇଁ ଭାରତୀୟ ଔଷଧ ନିୟାମକ ଡିସିଜିଆଇ ଅନୁମତି ପ୍ରଦାନ କରିଛି। ତେବେ ଏହାର ଉପରେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରଖିଛନ୍ତି ଡିଏମ୍ଇଟି ଡାକ୍ତର ସିବିକେ ମହାନ୍ତି ଏବଂ ସେ କହିଛନ୍ତି ଯେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଆମକୁ ଟିକା ଦେବା ପାଇଁ ତତ୍କ୍ଷଣାତ୍ ରାଜ୍ୟରେ ଟିକାକରଣ କରାଯିବ ବୋଲି ସେ କହିଛନ୍ତି ଏବଂ ପ୍ରାଥମିକ ସ୍ତରରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଥିବା ଡାଟାବେସ୍ ଅନୁସାରେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟକର୍ମୀଙ୍କୁ ଦେବା ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ର ପାଖରେ ଦାବି କରିଛନ୍ତି ସରକାର ଏବଂ ଫ୍ରଣ୍ଟଲାଇନ୍ ମହାମାରୀ ଯୋଦ୍ଧା ଏବଂ ବୟସ୍କ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ଡାଟାବେସ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେବ ଏବଂ ସେରମ୍ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ କୋଭାକ୍ସିନ୍ ଓ ଭାରତ ବାୟୋଟେକ୍ କୋଭାକ୍ସିନ୍ ଟିକାକୁ ଜରୁରୀ ବ୍ୟବହାର ଅନୁମତି ମିଳିଛି। ନମ୍ବର 19 ଆସିଲା ଏବେ ବଜେଟ୍କୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। ଫେବୃଆରୀ 1ରେ ସଂସଦରେ ଆଗତ ହେବ ସାଧାରଣ ବଜେଟ୍। ତେବେ ଏଥିପାଇଁ ଆଉ ମାତ୍ର ମାସିକରୁ କମ୍ ସମୟ ବାକି ରହିଛି। ତେବେ ଚଳିତ ବର୍ଷ ମହାମାରୀ ଓ ଲକଡାଉନ୍ କାରଣରୁ ସମସ୍ତଙ୍କ ନଜର ଏବେ ଆଗାମୀ ବଜେଟ୍ ଉପରେ। ତେବେ ଚଳିତ ଥର ବଜେଟ୍ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭିନ୍ନ ରହିବ ବୋଲି ସରକାର ପୂର୍ବରୁ ସୂଚନା ଦେଇ ସାରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏଥର ବଜେଟ୍ ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଭାରତକୁ ଦୃଷ୍ଟିକୁ ରଖି ପ୍ରସ୍ତୁତ କରାଯାଉଛି ବୋଲି ସେ କହିଛନ୍ତି। ଏଣୁ ଆର୍ଥିକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ବିଶେଷଜ୍ଞମାନେ 2021-22 ବଜେଟ୍ ନେଇ ଅନେକ କିଛି ଆକଳନ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଚଳିତ ଥର ବଜେଟ୍ ସରକାର ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ମହାମାରୀ ସରଚାର୍ଜ ଲାଗୁ କରିପାରନ୍ତି ବୋଲି ବିଶେଷଜ୍ଞମାନେ ଅନୁମାନ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ମହାମାରୀ ଯୋଗୁଁ ଚଳିତ ବର୍ଷ ଦେଶରେ ଆର୍ଥିକ କାରବାର ବିଶେଷ ଭାବରେ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଛି। ନମ୍ବର 20 ଆସିଲା ପିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଆଉ ଏକ ବଡ଼ ଖବର। ଏବେ ଆସିଲା ପିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଆଉ ଏକ ବଡ଼ ଖବର ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ ଗୋଟି ବେଶ୍ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହେବ। ତେବେ ଆପଣ ତ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଯେ ଏବେ ଅନେକ ଭାଇଙ୍କୁ କିମ୍ବା ଅନେକ ସମସ୍ତ ଯୋଗ୍ୟ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ସେହି ପିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ବାବଦକୁ 11 କୋଟି ଚାଷୀଙ୍କୁ 18,000 କୋଟି ଟଙ୍କା ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ବାବଦରେ 2,000 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ ପ୍ରଦାନ କରାଯାଇଛି ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର।
এবং এই যোজনাକୁ ନେଇ ଯେଉଁମାନେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବି ଟଙ୍କା ପାଇନାହାନ୍ତି ଏହି ସପ୍ତମ କିସ୍ତି ହିସାବରେ ଆପଣମାନେ ଶୀଘ୍ର ଆପଣଙ୍କ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ଚେକ୍ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେ ସେଠା ଯଦି ଇନଷ୍ଟଲମେଣ୍ଟ ଯଦି F2 ଲେଖା ହେଇଛି ଆପଣଙ୍କୁ ଏହି 10 କିମ୍ବା 15 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏଥିରେ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା ବାବଦକୁ ଏହି ଯୋଜନା ମାଧ୍ୟମରେ ପୁଣି ଆପଣଙ୍କୁ 2000 ଟଙ୍କା ଲେଖାଏଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମିଳିବ। ଆଉ ମଧ୍ୟ ଏହି ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଆଉ ଏକ ଖୁସି ଖବର ସାମ୍ନାକୁ ଆସିବାକୁ ଯାଉଛି ଯାହାକି ଏଥିରେ ସମସ୍ତ କିଷାନ ଭାଇମାନଙ୍କୁ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଏଥିରେ କିଷାନ କ୍ରେଡିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ମଧ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମିଳିବାକୁ ଯାଉଛି ଯାହାକି ସେହି କିଷାନ କ୍ରେଡିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ଜରିଆରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏଥିରେ ଆର୍ଥିକ ସୁବିଧା ବାବଦକୁ ଋଣ ମିଳିପାରିବ ଏବଂ ଏହି କିଷାନ କ୍ରେଡିଟ୍ କାର୍ଡ଼ ଜରିଆରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ 25,000 ଟଙ୍କାରୁ 3 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଋଣ ମିଳିପାରିବ ଏବଂ ଯଦି ଆପଣ ଏଥିରେ ଠିକ୍ ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସେହି ସରକାରଙ୍କ ଟଙ୍କା ସୁନିଶ୍ଚିତ ତେବେ ଆପଣଙ୍କୁ ପୁଣି ଅଧିକ ଟଙ୍କା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମିଳିପାରିବ ଯାହାକି ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖୁସି ଖବର।